निशांत, आप देख रहे डीके ब्लॉग्स। मैंने यूट्यूब का अलावा भी कुछ बिजनेस किया है। मैंने मुर्गी और बत्तख पालन देख ही सकते हैं मैंने किया है। एक मुर्गी का प्राइस पड़ता है अगर आप लेते हैं बाज़ार में तो 50 रुपये करके, और एक बत्तख का बच्चा लेते हैं आप तो 85 रुपीज़ पड़ता है आपको। आप भी मंगा सकते हैं। मैंने इसे धनबाद से मंगाया हूँ। ये मुर्गी और बत्तख दोनों मैंने धनबाद से मंगाया हूँ, परचेज़ किया हूँ। मैं डिस्क्रिप्शन में नंबर डाल दूँगा उस व्यक्ति का जिसे मैंने मंगाया है, ये मुर्गी और बत्तख मंगाया। ये आपको बहुत जल्दी तैयार हो जाता है बत्तख और मुर्गी, और आप इसका बिज़नेस कर सकते हैं और आप काफ़ी मुनाफा कमा सकते हैं इन मुर्गी और बत्तख के बच्चे से। इन्होंने मेरा पैंट में देख रहे हैं ये गंदा अंदर फैला दिया है, पता नहीं। आप देख ही सकते हैं मुर्गी काफ़ी जल्दी बड़ा हो गया, ये मुर्गी देख ही सकते हैं। मैंने मुर्गी और बत्तख दोनों का पालन किया हुआ हूँ। आप देख ही सकते हैं। आप भी मुर्गी और बत्तख पाल सकते हैं और अच्छे मुनाफा कमा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ मेरे को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें एवं अपने छोटे भाई को सपोर्ट जरूर करें यार। जय हिंद, वंदे मातरम।